ठीक नहीं हूँ बेटा, बहुत दिनों से खांसी है, समझ नहीं आता किस डॉक्टर के पास जाऊँ। सब डॉक्टर के पास जाके देख चुका हूँ पर कहीं मुझे आराम नहीं मिला है। मैं जानता हूँ दादू, यहाँ एक डॉक्टर है, आप उनके पास जाइए, पक्का आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। वो बहुत ही अच्छे डॉक्टर है। बेटा तू मुझे ले चल उन डॉक्टर के पास प्लीज़। ठीक है दादू, चलिए मेरे साथ। क्या यही वो अस्पताल है जहाँ वो डॉक्टर बैठते हैं? हाँ दादू, चलिए मैं आपको उनके पास ले चलता हूँ। जी दादाजी, बताइए क्या परेशानी है आपको। मैं चलता हूँ दादाजी, आप डॉक्टर साहब को दिखा दो, मैं बाहर ही खड़ा हूँ। बेटा मुझे बहुत तेज खांसी है, कुछ 8-10 दिनों से बहुत परेशान हूँ। ठीक है दादाजी, आप मुझे बताएं, ये बलगम वाली खांसी है या सूखी खांसी है, और कोई आपको हार्ट की बीमारी या बीपी शुगर तो नहीं है जैसे, और थायराइड तो नहीं है। नहीं बेटा, मुझे कोई और परेशानी नहीं है, सिर्फ खांसी है जो 8-10 दिन से हो रही है। प्लीज़ मुझे इसका सॉल्यूशन करके दो। ठीक है दादाजी, मैं कुछ आपको टेस्ट भी लिख देता हूँ और आपको कुछ दवाइयाँ भी लिख देता हूँ जिससे आपको बहुत जल्दी आराम मिलने लगेगा। टेस्ट? कैसे टेस्ट बेटा? कुछ ब्लड के टेस्ट है दादाजी, जिसमें आपका इन्फेक्शन देखा जाएगा कि इन्फेक्शन कितना है, उस हिसाब से आपकी दवाई चालू की जाएगी और आपका एक एक्सरे भी किया जाएगा। ठीक है दादाजी, परेशान होने वाली कोई बात नहीं है, आप ठीक हो जाएंगे। ठीक है बेटा, मुझे आप दवाई लिख दो, मैं वो ले लूँगा और अपना ब्लड टेस्ट भी करवा लूँगा। अरे दादाजी, आप कैसी तबीयत है अब आपकी। बेटा मैं बिल्कुल ठीक हो चुका हूँ, शुक्र है उन डॉक्टर साहब का, उनकी 2 ही खुराक में मुझे बहुत आराम मिला। शुक्रिया बेटा।